मनदीप जी प्लीज पिक अप द कॉल। मनदीप जी किसी ने आपको दिल से याद किया है, प्लीज कॉल उठाकर बात करें। मनदीप जी कोई आपसे बात करना चाहता है तो आपको कॉल लगाया है, थोड़ा सा टाइम निकालकर प्लीज कॉल उठाएं और उससे बात करें। मनदीप जी प्लीज पिक अप द कॉल। मनदीप जी प्लीज कॉल उठाएं।